नंबर 1, अगर आपका नाक बंद है तो 30 सेकंड के लिए कोई आइस ट्यूब मुंह में दबाकर रखें। इससे आपकी नाक फौरन खुल जाएगी और जल्दी ठीक हो जाएगी। दूसरा, बेर और नीम के पत्तों को उबालकर उसके पानी से सर धोने से बाल गिरने बंद हो जाते हैं। तीसरा, सोने से पहले 1 गिलास गुनगुने पानी पीने से खर्राटे की आवाज़ कम हो जाती है।